आप नहीं ऊपर कहाँ जा रहे हो तो आप हैं चिन्नू हैं डुगू कहाँ पे जा रहे हो? खिलौने लेने जा रहा है। हाँ। मेरे को नहीं देगा? क्यों? तो आपको खिलौने कौन देगा तो? हैं? बड़ी मम्मी देगी? तो खिलौने पड़े कहाँ पर है? इसके अंदर किसने रखे? कहाँ पर है? यहाँ पर तो नहीं। अब ये देखो। हैं? ये देख। ये किसके हैं तो इतने खिलौने? इसके हाथ लगा लो तो आप खिलौनों के। हम नहीं देंगे। और कहाँ पर है खिलौने? हैं? कहाँ पर है? अरे यहाँ पर खिलौने किसने रखे? आपने रखे ना। हैं? यहाँ पर तो है नहीं खिलौने। यहाँ पर तो नहीं है खिलौने। इसमें ना करो। हैं? इसमें तो नहीं है खिलौने। इसमें चिन्नू हाँ। इसमें नहीं है खिलौने। हैं? ना आप ऊपर क्यों लगा? किस हैं? मांगो। किसको मारेगा? नहीं जी, कहाँ पर है खिलौने? मेरे को दिखाओ तो। हैं? ऊपर। कहाँ पर है? ऊपर हाथ करो ऊपर। ये है क्या यहाँ पर खिलौने किसने रखे? आपने। हैं? आपने। तो ये खिलौने बोरे। एको बोरे। ये खिलौने किसके हैं तो? हैं? दोनों क्या वो? एक वो एक ये वो एक वो एक वो तो आप क्या करोगे खिलौनों का? खिलौनों का क्या करोगे? हैं?